बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत होंगे। दोस्तों, मैं खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये माशाल्लाह से आज आप दोस्तों को बच्चों वाली बकरियाँ दिखा रहा हूँ। ये माशाल्लाह से कुल टोटल जो ना 5 बकरियाँ हैं और इनके साथ जो ना 13 बच्चे हैं और 3 बकरियों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह से 3 बच्चे हैं और 2 के साथ जो ना 2 बच्चे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से जो आज आपको बकरियाँ दिखा रहे ना, दूध के लिहाज से भी बेस्ट है, ज़्यादा दूध और ज़्यादा बच्चे देने वाली बकरियाँ माशाल्लाह से। बाकी बच्चों की क्वालिटी आप देखें, बिल्कुल नायाब और खूबसूरत किस्म की लाट है। तो रिक्वेस्ट है, जो भी पर रब्ता करेंगे इंशाल्लाह कार को भी करवाएंगे। अगर आपको हमारे फार्म के ऊपर विज़िट करना चाहते हैं तो मेरा भी रब्ता नंबर हमारे स्क्रीन के ऊपर दिए हुए, तो आप इन नंबरों पर रब्ता करें तो ये आपको जानवर मिल जाएंगे। तो बिल्कुल खूबसूरत और नायाब ये देख सकते हैं मेरा भी, इनके चेहरे भी आप देखें, क्वालिटी बिल्कुल खूबसूरत बच्चे हैं। ये 13 बच्चे हैं। ये बच्चे दिखा कर उसके बाद आपको बकरियां भी दिखाएंगे। अगर आपको अल्हम्दुलिल्लाह से पूरी की पूरी आप दोस्तों को लाट खरीदना चाहते हैं तो पूरी लाट आपको सस्ती मिलेगी। अगर आप इसमें से एक एक करके भी मैंने आपको रेट बताना है, वीडियो हमारी पूरी देखनी है, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। तो मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है। ये तो आज आपको बच्चों वाली बकरियां दिखा रहा हूँ। अगर आपको और भी बच्चों वाली बकरियां लेनी है या जिस तरह का भी माल लेना चाहते हैं, इंशाल्लाह आपको खलील गुर फार्म पे अवेलेबल मिलेगा। इनमें 2-3 बच्चे जो ना अभी छोटे हैं और बाकी जो ना बड़े बच्चे वो चारा खाने वाले हैं। बेहतरीन लाट है, अबलग भी हैं और राजनपुरी में भी हैं। और इनमें मेल फीमेल कितने वो भी मैं आपको बता देता हूँ। बिल्कुल खूबसूरत और नायाब किस्म की लाट है अल्हम्दुलिल्लाह से। तो जो भी पर रब्ता करेगा इंशाल्लाह उसे देंगे। ये चीज़ें आपके सामने बिल्कुल खूबसूरत हैं। और बाकी इनमें बच्चों में मेल फीमेल कितने 4 मेल हैं और 9 जो ना फीमेल हैं। और ये बिल्कुल बेस्ट है, गोट फार्मिंग के लिए लेना चाहते हैं तो सुन्नत तरीका भी है और इस चीज़ में बरकत वाला काम भी है। तो रिक्वेस्ट है, हमारी हौसला अफजाई है, आपने एक प्यारा सा लाइक भी कर देना है, कमेंट भी करना है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। ये चीज़ें आपके सामने बिल्कुल नायाब और तोता फेस के बच्चे हैं। ये देखिए मेरा भाई, नन्हे मुन्ने बच्चे हैं। तो जो भी पर रब्ता करेंगे इंशाल्लाह उसे देंगे। तो बाकी अब आपको जो ना मैं बकरियाँ दिखाता हूँ और रेट जो देने वाला हूँ ना इंतहाई अल्हम्दुलिल्लाह से मुनासिब होगा, ठीक है। और ये बकरियाँ खड़ी हुई हैं, ठीक है। ये अल्हम्दुलिल्लाह से 5 बकरियाँ हैं और वो 13 बच्चे हैं। ज़्यादा दूध और ज़्यादा बच्चे देने वाली बकरियाँ आज आपको नस्ली बकरियाँ दिखा रहे हैं, ठीक है। तो प्राइस भी इंशाल्लाह आपको पहले एक एक बकरी की प्राइस बताएंगे और वीडियो के एंड में सब बकरियों की आपको प्राइस बता देंगे, ठीक है। ये खड़ी हूँ, ठीक है, चेक कर लें भाई। ये 5 बकरियां और वो 13 बच्चे उधर किए हुए हैं। तो बाकी आपको एक एक बकरी की प्राइस बता देता हूँ, ठीक है। तो वीडियो पूरी देखनी इंशाल्लाह। और ये देख सकते हैं बेहतरीन किस्म की मेरा भाई लाट है। राजनपुर में भी हैं और क्रास में भी बकरियाँ, और इनके जो दूध देखेंगे ना आप हैरान रह जाएंगे, ठीक है। तो बाकी मैं आपको एक एक बकरी की प्राइस बता दूँ। 3-4 इसमें राजनपुरी गुलाबी में है और एक जो है ना राजनपुरी क्रास में, उधर से भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है मेरा भाई। तो जो भी पर रब्ता करेगी इंशाल्लाह उसे देंगे। ये देख सकते हैं। तो अब आपको मैं एक एक बकरी की प्राइस बता देता हूँ। और ये माशाल्लाह से मैं आपको एक एक करके बकरी दिखा देता हूँ। ये नंबर 1 पे बकरी आ रही है, ठीक है। माशाल्लाह से इसकी लेंथ और क्वालिटी आप देखें, बिल्कुल खूबसूरत है और बड़े साइज़ में, कोई इसमें बकरी छोटी है, ठीक है। तो इसके बच्चे भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके 3 बच्चे नंबर 1 पे आ रही है। तो ये बाकी बकरी की हाइट लंबाई देखे, इसके बच्चे भी मैं आपको दिखाता हूँ। और ये माशाल्लाह से इसके 3 बच्चे हैं, बिल्कुल खूबसूरत है और नायाब और क्वालिटी आप देखें। एक फ़ीमेल है और 2 मेल है। ये देखिए बिल्कुल खूबसूरत है। 3 बच्चों वाली बकरियाँ आपको दिखा रहे हैं। तो ये देख सकते हैं माशाल्लाह से बच्चों के कलर भी आप देखें, बिल्कुल खूबसूरत बच्चे हैं माशाल्लाह से। ये 3 बच्चे हैं। ये मौली साहब खड़े हैं। मौली सईद अहमद, ये बकरियाँ किन रखे पे? अच्छा, दूध कितना देती है? अच्छा देती हैं, बच्चे भी फर्स्ट। और किस तरह का काम है बकरियाँ रखना वाला नबी सुन्नत है जी माशाल्लाह। ये मौली सईद अहमद आज आपको प्राइस भी इंशाल्लाह आपको मुनासिब देने वाले हैं। तो बाकी नंबर 1 पे यार इसके 3 बच्चे मेरा भाई। ये नंबर 1 पे यार ना फाइनल प्राइस आप दोस्तों को मिलेगी 55,000 रुपये की। कम से कम भी ये अकेली बकरी जो है ना आप लगा लें 30,000 रुपये की बकरी लगाएं और कम से कम 30,000 रुपये के इस तरह के आपको बच्चे देंगे। नन्हे मुन्ने बच्चे हैं और बिल्कुल खूबसूरत है। अमल साहब धमाकेदार ऑफर है समझ जी, ये धमाकेदार ऑफर दे रहे हैं। ये 55,000 रुपये की देंगे, ठीक है। तो बाकी इसका दूध आपको दिखाते हैं। और ये कौन कहता है कि राजनपुरी बच्चे नहीं देते? पहले सुबह पर इसने 3 बच्चे दिए हुए हैं। डांदरी का यार, ये देखिए 2 दांत बकरी है, ठीक है। बाकी आपको इसका मैं दूध दिखा देता हूँ। तो ये बाकी इसके बच्चे 3 हैं। इसका दूध हम रोकते नहीं है, ये पिला देते हैं बच्चों को। इसका थाना वाना ये देख ले मेरा भाई, ठीक है। और ये इसका दूध ज़्यादा नहीं होता, बस ये इसका दूध जो है ना बच्चे ही पीते हैं। बाकी जो चीज़ है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह से आपको क्लियर बताएंगे। तो बाकी बच्चे आते हैं आपको दूध पिला के दिखाते हैं, छोड़ यार। तो ये बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से आप दोस्तों को दूध पिला के दिखा देते हैं, ठीक है। और ये जो हम दूध इनको इस तरह पिलाते हैं ना, 2 बच्चे जब दूध पी लेते हैं ना तो तीसरे को बाद में दूध पिलाते हैं, ठीक है। ये 2 पी के ना तीसरा बाद में पीता है, ठीक है। आपने भी इसी तरह करना, पकड़ के हम पिलाते हैं। और 3 टाइम इनको दूध पिलाना है, सुबह, दोपहर और शाम को, ठीक है। बाकी जो चीज़ है ना वो आप क्लियर बताएंगे, ठीक है। तो अब आपको जो ना मैं वो 2 नंबर बकरी दिखाता हूँ बस का।
फाइनल 55। और ये अलहमदा से बाकी 2 नंबर बकरी आ रही है राजनपुरी गुलाबी में बकरी है, चेहरा भी आप देखिए बिल्कुल खूबसूरत है। और इसके साथ भी जो है ना ये 2 नंबर के ऊपर आ रही है माशाल्लाह, इसके साथ भी जो है ना तीन बच्चे, ठीक है। आज आपको मैंने कहा 3 बच्चों को वाली बकरियां दोस्तों को दिखाते हैं, ठीक है। और ये मेरा भाई इसके 3 बच्चे हैं, ठीक है। एक मेल है, एक माशाल्लाह से मेल है और 2 जो ना फीमेल है। बाकी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत और नायाब। ये 2 राजन ब्लैक पैंट में है और ये प्योर राजनपुरी में, ठीक है। तो बाकी आपको दूध पिला के दिखा देते हैं। कम से कम भी ये सॉरी दोस्तों मैं इसका रेट बताना भूल गया था। ये 2 नंबर पे आ रही ना, फाइनल प्राइस आपको मिलेगी 55,000 रुपये की। कम से कम भी 30,000 रुपये की बकरी है और कम से कम 30,000 रुपये के बच्चे लगा ले 10,000 रुपये के। इतना 60 बनता है, लेकिन आपको 55,000 रुपये की फाइनल देंगे, ठीक है। तो बाकी आपका दूध पिला के दिखा देते हैं। तो ये बाकी इसका दूध आपको दिखा देना। ये दोबारा मज़े की बात ना दोबारा बकरी क्रॉस भी हो गई है। ये हर सौ पे 3 बच्चे देती है और बच्चे जो ना आप दूध निकाल भी सकते हैं। और ये बकरी के जो ना ये बच्चों ने जो ना चारा वारा खाना शुरू कर दिया, ठीक है। तो बाकी आपको दूध पिला के दिखा देते हैं। तो ये बाकी अलहमदा से आपको दूध पिला के दिखा दे, ठीक है। और ये बच्चे दूध पी रहे हैं। बाकी जो चीज़ है ना वो अलहमदा से आपको क्लियर करके बताएंगे, ठीक है। ये 2 को पिलाते हैं, 1 को पकड़ लेते हैं। मैंने वैसे भी आपको पहले बता दिया ना, 3 बच्चे होते ना, 2 पी के ना तीसरा बाद में पीता है, ठीक है। तो ये अब आपको 3 नंबर दिखाते हैं। 2 नंबर पे आ रही 55,000 रुपये की देंगे। और ये अलहमदा से नंबर आ रही है 3 के ऊपर बकरी, ठीक है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है। और ये राजनपुरी क्रॉस में बकरी, इसके साथ भी जो ना 3 बच्चे हैं। और ये मज़े की बात है दोबारा बकरी ये भी क्रॉस हो गया, ठीक है। और ये मेरा भाई इसके 3 बच्चे हैं। इनकी क्वालिटी भी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है, प्योर राजनपुरी गुलाबी में। मेल फीमेल कितनी है? एक मेल है मेरा भाई और 2 फीमेल है। क्वालिटी भी आप देखें प्योर गुलाबी जानवर है, ठीक है। ये एक मेल है और 2 फीमेल है। ये नंबर आ रही है दोस्तों 3 के ऊपर। फाइनल प्राइस आपको मिलेगी 65,000 रुपये की। कम से कम भी 30,000 रुपये की बकरी है और कम से कम इस तरह के आपको 40,000 रुपये के बच्चे देंगे। इस तरह 70 बनता है, लेकिन ये आपको 65,000 रुपये की देंगे, ठीक है। तो बाकी मैं आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ। ये बच्चों की माशाल्लाह से क्वालिटी देखें बिल्कुल नायाब और ख़ूबसूरत है। ये देखिए मेरा भाई। तो बाकी आपको दूध पिला के दिखा देते हैं। तो ये पहले बकरी का मैं आपको दूध दिखा देता हूँ। इंशाल्लाह आपका दूध दे के भी दिल खुश हो जाएगा। अगर बच्चों को भी आप दूध पिला देना फिर भी 2 लीटर दूध देती है ये, क्योंकि बच्चे आप जो ना चारा वारा इन्होंने खाना शुरू कर दिया, दोबारा बकरी क्रॉस भी हो गई। लेकिन हम तो आपको बच्चों के साथ दे रहे हैं। ये देखिए लोग भी वीडियोस लगाते हैं, लेकिन जो खलील गुर फार्म पे आपको बकरियाँ दिखाने इस तरह कोई नहीं दिखाता होगा, ठीक है। और ये बच्चों की क्वालिटी आप देंगे, ठीक है। तो बाकी आपको दूध पिला के दिखा देता हूँ मैं। और ये अलहमदा से बाकी आपको मैं दूध पिला के दिखा दूँ, ठीक है। और ये बच्चे दूध पी रहे हैं माशाल्लाह से। बाकी जो चीज़ है ना वो आपको क्लियर बताएंगे, ठीक है। 2 को पिलाते हैं, 1 को पकड़ लेते हैं, वो बाद में पीता है। मैंने पहले भी आपको बता दिया, ठीक है। बाकी इसका दूध मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो अब आपको जो ना मैं वो 4 नंबर बकरी दिखाता हूँ। और ये बाकी अलहमदा से आपको बकरी और बच्चे तीनों चला के दिखा दूँ, ठीक है। और ये बच्चे जा रहे हैं मेरा भाई। और ये अलहमदा से बाकी नंबर आ रही है 4 के ऊपर बकरी, ठीक है। ये भी राजनपुर गुलाबी बकरी है, ठीक है। और इसके साथ भी जो ना 2 बच्चे हैं। 3 बच्चों वाली तो मैंने बकरियां आपको दिखा दी है। अब ये 2 बच्चों वाली आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। और ये मेरा भाई इसके साथ 2 बच्चे हैं, ठीक है। एक मेल और एक फीमेल है। सर दोस्तों ये दोनों फीमेल है, ठीक है। और ये 4 नंबर के ऊपर बकरी आ रही, ठीक है। ये 4 नंबर के ऊपर बकरी ने फाइनल प्राइस आपको मिलेगी 40,000 रुपये की। कम से कम भी 25,000 रुपये की बकरी लगा लें और कम से कम 25,000 रुपये के बच्चे लगा लें। इस तरह 50 बनता है, लेकिन ये आप दोस्तों को फाइनल देंगे 40,000 रुपये की, ठीक है। तो बाकी आपको दूध पिला के दिखा देते हैं। तो ये अलहमदा से बाकी आपको दूध पिला के दिखा दें, ठीक है। और ये बच्चे दूध पी रहे हैं, क्योंकि ये पहले सुए पे ना इसका दूध बिल्कुल ही कम है और बच्चे देखें बिल्कुल खूबसूरत। असल में पहले बच्चों ने दूध पी लिया था ना, इस वजह से, ठीक है। छोड़ दे। अब आपको जो ना मैं लास्ट नंबर पे दिखाता हूँ, ये देखिए। और ये बाकी अलहमदा से नंबर आ रही है 5 के ऊपर बकरी, ठीक है। ये भी राजनपुरी गुलाबी बकरी है और इसका चेहरा भी आप देखें प्रिंट बिल्कुल खूबसूरत है। और ये देखिए इसकी जो ब्रीड बनी है ना, आप देखे भी हैरान रह जाएंगे। राजनपुरी बकरी है और ये इसके साथ जो ना टापरे बच्चे आए हुए हैं। ये देखिए जिस तरह के दोस्तों ब्रीड कराते ना उसी तरह के बच्चे हैं। टापरे भी हैं और टेढ़े भी हैं, मोने हैं दोनों, ठीक है। और ये गुलाबी बकरी है, ठीक है मेरा भाई। ये नंबर आ रहे 5 के ऊपर। फाइनल प्राइस आपको मिलेगी 45,000 रुपये की। अकेली बकरी कम से कम भी 30,000 रुपये की लगाएं और कम से कम 25,000 रुपये के बच्चे लगाएं। इस तरह 55 बनता है, लेकिन ये आपको फाइनल 45,000 रुपये की देंगे, ठीक है। तो बाकी मैं आपको दूध पिला के दिखाता हूँ, फिर वीडियो के एंड में जो सारे जानवर आपको दिखाते हैं। तो ये बाकी इसका दूध आपको दिखाते हैं। इसका पहला अभी सुआ था, ठीक है। और ये मेरा भी इसका दूध है। बाकी जो चीज़ है ना वो आपको क्लियर बताएंगे। ये इसका थन वन आप चेक करें, ठीक है। तो बाकी बच्चों को भी आपको पिला के दिखा देते हैं। और ये बच्चे भी दूध पी और ये बच्चों को आपके सामने दूध पिला के दिखा देते। ये बच्चे दूध पी रहे ना, किसी ने ये देखे दोस्त कहते हैं कि पकड़ते हैं ना, किसी ने पकड़ा हुआ है ना कुछ किया, टांग उठा के दिखाते ताकि आप दोस्तों को पता चले दूध पी रहे हैं। और ये पहले सुबह की बकरी ना, इस वजह से, ठीक है।
तो बाकी पूरी लाट आपको मैं एक साथ दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं माशाल्लाह से पूरी लाट मैं आपको एक जगह पे दिखा दूँ। ठीक है, 5 बकरियाँ अलहमद से और जो है ना इनके साथ 13 बच्चे हैं। और ये अगर आप पूरी की पूरी लाट खरीदेंगे ना तो फाइनल प्राइस आप दोस्तों को पूरी लाट मिलेगी 2,60,000 रुपये की फ़ाइनल प्राइस। तो बाकी सारी बकरियां भी आपको चला के दिखाते हैं। तो बाकी वीडियो के एंड में आप दोस्तों की रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे फेसबुक पे शेयर ज़रूर करना है। ये इनके बच्चे पापा सामने सोच माशाल्लाह से गोड फार्मिंग करें, बरकत वाला काम है और सुन्नत वाला काम है इस चीज़ में। तो जो भी जल्द से जल्द रब्ता करेंगे ना इंशाल्लाह ये जानवर उन्हीं को मिल जाएंगे। 5 बकरियाँ 13 बच्चे फाइनल प्राइस 2,60,000 रुपये की। तो वीडियो के एंड में आप दोस्तों को रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो खलील गोड फार्म को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। तो वीडियो को ये ख़त्म करते हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। लाइक शेयर जरूर करना।